I spent 15K on Nykaa Friday sale. Let's unboxing this. So firstly we will open this big box. देखते हैं इसमें क्या है. ये बात एंड बॉडी वर्क से बॉडी मिस्ट है. ये अच्छा ऑफर में चल रहा था तो मैं 4 ऑर्डर कर ली. एंड सेकंड वन इज हाइड्रेट टोनर. ये बहुत ही वायरल चल रहा था तो इसको मैंने परचेस कर लिया. दिस इज स्कैल्प प्रो एंटी डैंड्रफ शैम्पू. ये लिटरली बेस्ट है डैंड्रफ के लिए. ये डॉट एंड की जेल फेस वॉश है. दिस इज फॉर ऑयली एंड एक्ने प्रोन स्किन. एंड नेक्स्ट दिस इज मार्शमैलो की बॉडी वॉश है. इसका स्मेल बहुत ही अच्छा है. नेक्स्ट इज बायोडर्मा की वोमिंग जेल फेस वॉश. एक फ्री मिला है. दिस इज जेंटल क्लींजिंग जेल. इतना बड़ा मुझे फ्री मिला. नेक्स्ट इज इन फ्री की एक क्ले मास्क. ये है इज इन फ्री की ग्रीन टी सीरम. एंड उसके साथ मुझे मिला है ये छोटा सा मसाज है. ये मसाज करना है इसे सीरम लगाने के बाद. एंड ये है उसके साथ मुझे फ्री मिली है ये क्लींजिंग फोम. के बाद एक ये ब्यूटी की कम्पैक्ट है. मैं इसका ऑलमोस्ट 2 खत्म कर चुकी हूँ. ये थर्ड परचेज है मेरा. दिस इज बैक की. दिस इज 4-in-1 मेकअप ब्रश. बैक की सब ब्रश अच्छा है. दिस इज मैग्नेटिक ब्रश.